एक चिड़िया अपने बच्चे को समुद्र के किनारे खाना चुगना सिखा रही थी, जिसका नाम है पाइपर। तभी सभी चिड़िया वहाँ से भागने लगती हैं, क्योंकि समुद्र की लहरें तेजी से उनकी तरफ बढ़ रही थी। लेकिन पाइपर वहाँ से नहीं भाग पाता है और वो पानी में डूब जाता है। पानी में डूबने के कारण वो बहुत ही ज्यादा डर जाता है, जिसके बाद वो दोबारा किनारे पर नहीं जाना चाहता था, लेकिन भूख के कारण उसे जाना पड़ता है। हिम्मत करके वो किनारे पर जाता है, जहाँ उसे एक केकड़ा दिखाई देता है जो गड्ढा करके जमीन से सिप निकाल रहा होता है। तभी समुद्र की एक और लहर आती है, जिससे डरकर पाइपर केकड़े की तरह गड्ढा करके वही घुस जाता है। तभी केकड़ा उसे दिखाता है कि पानी की वजह से सभी सिप बाहर निकल आई है। लहर के जाते ही उसके अंदर का डर भी चला जाता है। अब उसके हाथ सीक्रेट लग गया था, जो बाकी चिड़ियों को पता नहीं था, जिसकी मदद से वो बड़े बड़े सिप निकालने लगता है। लेकिन वो एक सबसे बड़ा सिप निकाल कर लाता है, जिसे मिलकर सभी चिड़िया खाती है। जब जब लहर आती है तब पाइपर वैसे ही गड्ढा करके छिप जाता है। ऐसे ही करके वो अपने लिए और अपनी माँ के लिए बहुत सारा खाना इकट्ठा कर लेता है। जाते जाते आपके पास कौन सा कंपनी का फोन है, कमेंट बॉक्स में बताना नहीं भूलिएगा।